Oke, anak. Ya. लेकिन जो अभी का डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप, और इस वक्त बराह रास्त तस्वीरें जो है आपको गोपचो रोड से देख रहे हैं, जहाँ पर इस वक्त जो है अभी एक शिकारा, हम कहेंगे शिकारा जो है पानी में डूब जाती है, क्योंकि मौसम जो है एक बार फिर वादी कश्मीर में उबरालू देखने को मिला, हवा तेज हवाएं चलने के सिलसिले में।